तो दोस्तों धांसू ट्रिक। हाँ, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सा स्थान है? प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? इसमें क्या हम लॉजिक लगाएंगे? हमारे रीजनिंग का प्रश्न है, मात्र इसको 2 सेकंड में हम हल कर रहे हैं। देखिए इसमें क्या लॉजिक लगा रहे हैं, इसमें यही लॉजिक लगा रहे हैं। देख रहे हैं इसका किया है, अभी 5 का दुगुना किया है तो 5 दूनी 10 हो जाएगा। यहाँ क्या है, यहाँ 7 का दुगुना किया 7 दूनी 14 हो जाएगा। तो यहाँ 9 का दुगुना किया 9 दूनी 18 हो जाएगा। तो यहाँ 16 का दुगुना होगा, तो 16 का दुगुना करेंगे, हमारा 16 का दुगुना करेंगे तो 16 का दुगुना करेंगे तो 16 दूनी हमारा 32 हो जाएगा। तो क्वेश्चन मार्क जवाब आ जाएगा हमारा 32। यही हमारा आंसर हो जाएगा। ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।